घनघोर बारिश हो रही थी। एक नीला कबूतर उड़ते उड़ते अपना घर भूल गया। भीगे पंखों के साथ वो थक कर एक बड़े पेड़ की डाल पर बैठ गया और बारिश रुकने का इंतजार करने लगा। तभी अचानक उसी पेड़ पर एक सांप चुपके से चढ़ाया। कबूतर डर से कांपने लगा, उड़ भी नहीं पा रहा था। उसी पल झाड़ियों से एक नेवला निकला। उसने फुर्ती से सांप पर हमला किया और उसे भगा दिया। बारिश थम गई। नीले कबूतर ने राहत की सांस ली और नेवले को धन्यवाद दिया।